हेलो फ्रेंड्स नमस्कार मु नरेश आपन देखुछन नरेश कुमार ऑफिशियल यूट्यूब चैनल आज वीडियो गोटे अनबॉक्सिंग वीडियो एई अनबॉक्सिंग वीडियो आपन देखि परिबे थंबनेल देखि जानि दिबे वाशिंग मशीन रो साइड स्टैंड तो प्रोडक्ट फ्लिपकार्ट रो ही मगैइली देखि पाते एटा तार फ्रंट रे बिल लागि छि प्रीपेड थिला तो ओजन टिके हल्का अछि आसन बटना को क्लिक देखिबा ये प्रोडक्ट इमेज देखिए आप जापर यहाँ आपंकर वाशिंग मशीन साइड में रखिपारे आउ टॉयलेट रो जो कमोड साइड में भी रखिपारे जिन सजापी देखो ताको असेंबल करने से तार देती स्टेप बाय स्टेप जो भाई आम इमेज रो देखी प्रत्येक जिन सजाई तार स्टिक स्टेनलेस प्रत्येक जिन सजाई देखो देती स्टेनलेस स्टील प्लेट ये स्टिक देती साइड टू साइड रही स्टेप बाय स्टेप ये यार ऑनलाइन प्राइस यार ऑनलाइन प्राइस जो मुझे मगैली 1700 समथिंग थिला तो वर्तमान केते टका यार दाम रही आपन वीडियो डिस्क्रिप्शन में देखिए चेक करके जानीपारे प्रत्येक प्रोडक्ट रो प्राइस सब ऊपर तल होता है यार मध्य प्रोडक्ट रो प्राइस आगु टी कम बेसी रही है जो कमिला मुझे मगैली मे भी आग को आहरी भी कमी जापे आपड़ चेक करूँ डिस्क्रिप्शन को प्रोडक्ट रो क्वालिटी दृष्टि देखापी गले जमती मुझे देखी इमेज रे सही भाया अच्छी आउ यहीगा देखी आम स्टेप बाय स्टेप सही भाया अच्छी आर जो लोड जी आमर एक्चुअली आवश्यक वाशिंग मशीन रो साइड रे बा कमोड रो बैक साइड रे बा वाशिंग मशीन साइड बा बैक साइड रे रखापी जो जो जिनस आवश्यक जी ओजन रो जिनस रखापी दरकार ये लोड नापी सफिसीयंट तथापि जदि आपको आउ टे मोटा होता स्टिक आग आउ टे बेटर होता किंतु यार क्वालिटी भल थी फ्लिपकार्ट रे यार रेटिंग बहुत अधिका अच्छी मुझे मगाए चूज एंड प्रोडक्ट भल भाव में बाछिक मगाए सेमती आलतू फालतू प्रोडक्ट को मगाए नहीं आपको एसेम्बल करने टिके टाइम लगे बसैयापाई आउ एसेम्बल करने स्क्रू रही टे खोलिक आम देखीदा काउंटिंग तो जहाँ जहाँ थी आम भावुचे प्रॉपरली काउंट करके देथिबे जेतिकटा एक्चुअली आवश्यक काउंट करके देथिबे आम तो एक्चुअली जानी पारुने आपको इंस्टॉल करबा पर जाइए जना पड़िबो एमिति एसेंबल करिवे यार स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस दे केमती एसेंबल करिवे आउ ना कि गोटे मिसाइल साइंस भाया डिफिकल्ट टास्क आम आपको एसेंबल कलापर केमती देखा जाउची आउ सजाड़िया जो जिनस बाकी रही रखिला केमती देखा आपड़ देखिपारे जस्ट वाशिंग मशीन माने आपको सजाड़िया पूर्वर इमेज लगे देखिपारे वाशिंग मशीन ऊपर केतक लोड थाए आपको एसेंबल कर बसैला केते स्मूथली वाशिंग मशीन पर स्टेप बाय स्टेप सब जिन रही पारे आशा करुँच आपन को गोटे भल साइड स्टैंड वाशिंग मशीन साइड स्टैंड मगाइवाई बाछापी निहाती वीडियो हेल्पफुल रही थैंक्स फॉर वाचिंग बाय बाय।